Good morning students, today we are going to read chapter 5. Your chapter name Beautiful Birds. बच्चों, आज हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उस चैप्टर का नाम है ब्यूटीफुल बर्ड्स, यानी सुंदर पक्षी. यहाँ पे जैसे अलग अलग बर्ड हैं वो अपने आप को यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं, उनमें क्या क्या क्वालिटीज़ हैं वो यहाँ पे वो बता रहे हैं. तो अब हम हमारा चैप्टर स्टार्ट करते हैं. Birds are beautiful creatures with feathers and wings. They are warm-blooded and lay eggs. बर्ड एक सुंदर पक्षी होते हैं जिनके पंख होते हैं, ठीक है, और उनमें जो खून होता है वे गर्म रक्त वाले होते हैं और वो अंडे देते हैं. रीड द क्लू द कंप्लीट द नेम्स ऑफ द फॉलोइंग बर्ड्स. यू कैन टेक हेल्प ऑफ द हेल्प बॉक्स. अब यहाँ पे जैसे कुछ क्लू दिए हुए हैं और नीचे जो हेल्प बॉक्स है उसकी हेल्प से हमें यहाँ पे ये क्लू है, इनको पूरों को फिल करना है. स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट है, इन अर्ली टाइम्स आई डिलीवर्ड मैसेज आई मोस्टली लिव इन ह्यूमन हैबिट्स. पुराने समय में मैं मैसेज डिलीवर करता था और मैं ह्यूमन यानी आदमी की हैबिट में हूँ. तो कौन सा बर्ड है स्टूडेंट्स? वो है पीजन. तो फर्स्ट में फिल करेंगे आप पिजन, PIGEON, पिजन. उसके बाद में सेकंड है, आई हैव लार्ज आइज आई कैन सी इन द डार्क आई कैन रोटेट माई हेड 270 डिग्री इन ईच डायरेक्शन. यानी आई हैव लार्ज आइज, मेरी जो आँखें हैं वो बहुत बड़ी बड़ी है. और आई कैन सी इन डार्क, और मैं अंधेरे में देख सकता हूँ और मैं अपने हेड को मतलब अपने सर को 270 डिग्री में कोई भी डायरेक्शन में घुमा सकता हूँ, यानी कोई भी डायरेक्शन में रोटेट कर सकता हूँ. तो वो कौन सा बर्ड है? वो है ओल. तो सेकंड में फिल करेंगे OWL, ऑल. उसके बाद में थर्ड, ये अपनी अपनी क्वालिटी को डिफाइन कर रहे हैं सब. उसके बाद में थर्ड है, आई हैव ए लॉन्ग बिक आई पिक हॉल इन द ट्री विद माई बिक. मेरे एक लंबी चोंच है और मैं अपनी चोंच से जो पेड़ होता है उसमें भी छेद कर सकता हूँ. तो वो कौन है? वो है वुड पीकर. तो थर्ड में फिल करेंगे वुड पीकर, यानी WOOD, वुड PECKER, वुड पीकर. उसके बाद में फोर्थ है, आई हैव अमेजिंग आईसाइट आई कैन डिटेक्ट प्रे अप टू 2 मिलियंस अवे आई कैन फ्लाई वेरी हाई. मेरी जो आँखें हैं वो बहुत शानदार है और मैं 2 मील से भी ज़्यादा दूर तक शिकार का पता लगा सकती है मेरी आँखें. और मैं जो उड़ती हूँ वो बहुत फास्ट उड़ती हूँ, बहुत हाई उड़ती हूँ. तो वो कौन है? वो है ईगल. तो फोर्थ में फिल करेंगे आप ईगल, EAGLE, ईगल. उसके बाद में स्टूडेंट्स फिफ्थ आता है, आई कैन कॉपी ऑल द साउंड्स आई कैन ईट विद माई फिट. मैं जितने भी साउंड होते हैं यानी जितनी भी आवाज़ होती है उनको कॉपी कर सकता हूँ. तो वो कौन कर सकता है जितने भी साउंड होती है उनको कॉपी? वो पैरोट होता है. पैरोट सबने देखा है ना, तो वो पैरोट होता है. फर्स्ट में फिल करेंगे आप PARROT, ठीक है. फिफ्थ में आएगा पैरोट. उसके बाद में सिक्स्थ लास्ट अपना आता है, आई कैन सी इनटू द वाटर आई लव टू ईट फिश. मैं पानी में देख सकता हूँ और मुझे मछली खाना बहुत पसंद है. तो वो कौन सा बर्ड होता है जो पानी में देख सकता है और वो आई लव टू ईट फिश और उसको मछली खाना बहुत पसंद है? वो होता है स्टूडेंट्स किंग फिशर. तो लास्ट सिक्स्थ में फिल करेंगे आप किंग फिशर, KINGFISHER, किंग फिशर. ओके स्टूडेंट्स, ये अलग अलग बर्ड थे और इन्होंने अपनी अलग अलग अपने आप को डिफाइन किया था कि इनमें क्या क्या क्वालिटीज़ होती हैं. थैंक यू.